आज आम भोजी मान दिखाई खड़ा शाग। खड़ा शाग आम 3टा एक केज्रे सफिसीयंट खड़ा शाग आम देदेचु। गोटे गछ आनी काटिकी 3 भाग कर 3टा एक केज्रे 3 प्लेट देदेची। आ खड़ा शागर बहुत प्रकार हेल्थ बेनिफिट अच्छी जोटा कि भोजी मान एटा खाइले से सफिसीयंट परिमाण में विटामिन मिले, मिनरल मिले और से बॉडी हाइड्रेटेड हुए। आपण मैंने जब खड़ा शाग बेसी दे दौरान से लूज मोशन कि वोमिटिंग देखादेला ताले तुरंत खड़ा शाग स्किप करंतु, कारण खड़ा शाग जी भल से खराब हेल्थ कि वीकली आप 1 डे 2 डे दौरान ताहले भल। बेसी एक्सेस ऑफ एनीथिंग इज बैड, तेणुक आपने एक्सेस देवेनि, नॉर्मल देवे आउ गोटे एवरेज परिमाण देवे। वीकली 1 डे कि 2 वीकली 1 डे कि वीकली 2 डे लाइक दिस, रेगुलर देवेनि।